Good morning, students. Today I will teach you sound of O. O sound में हम करेंगे OP. O sound O. P sound P. OP. C O P. C की साउंड क्या आएगी? क. C क O P. कोप. H O P. H की साउंड ह. ह ओ प. होप. T O P. टी की साउंड ट. ट ओ प. टोप. M O P. M की साउंड म. ओ प. मोप. O G. ओ की साउंड ओ और जी की साउंड ग. ओग. F O G. एफ की साउंड फ ओ ग. फोग. जे ओ ग. जे ओ जी. जे ओ ग. जोग. एल ओ जी. एल की साउंड ल. ल ओ ग. लोग. ओपी साउंड ये बेटा आपको अपनी नोटबुक में करना है ऐसे. सी ओ पी. कोप. एच ओ पी. होप. एल ओ पी. लोप. एम ओ पी. मोप. पी ओ पी. पोप. एस ओ पी. सोप. टी ओ पी. टोप. ओ जी साउंड बी ओ जी. बोग. सी ओ जी. कोक. डी ओ जी. डोग. एफ ओ जी. फोग. एच ओ जी. होग. जे ओ जी. जोग. एल ओ जी. लोग. बेटा ये आपको अपनी नोटबुक में बिल्कुल साफ साफ राइटिंग में प्रॉपर लाइनों का ध्यान रखते हुए करना है. थैंक यू.